हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल किट्टू मस्ती वर्ल्ड में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स नेम। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। फ्रेंड्स, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ये है बच्चों स्किड स्टीरियर लोडर। स्किड स्टीरियर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीरियर लोडर कहते हैं। स्किड स्टीरियर लोडर यानी स्किड स्टीरियर लोडर। नेक्स्ट है बच्चों ट्रक माउंटेन क्रेन। ट्रक माउंटेन क्रेन को हिंदी में ट्रक माउंटेन क्रेन कहते हैं। ट्रक माउंटेन क्रेन यानी ट्रक माउंटेन क्रेन। ये है बच्चों क्राउल क्रेन। क्राउल क्रेन को हिंदी में क्राउल क्रेन कहते हैं। क्राउल क्रेन। क्राउल क्रेन यानी क्राउल क्रेन। नेक्स्ट है बच्चों ट्रेंचर। ट्रेंचर को हिंदी में ट्रेंचर कहते हैं। ट्रेंचर। ट्रेंचर यानी ट्रेंचर। नेक्स्ट है बच्चों टेली हैंडलर। टेली हैंडलर को हिंदी में टेली हैंडलर कहते हैं। टेली हैंडलर यानी टेली हैंडलर। ये है बच्चों हाइड्रोलिक ब्रेकर। हाइड्रोलिक ब्रेकर को हिंदी में हाइड्रोलिक ब्रेकर कहते हैं। हाइड्रोलिक ब्रेकर यानी हाइड्रोलिक ब्रेकर। नेक्स्ट है बच्चों टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। टावर क्रेन यानी टावर क्रेन। नेक्स्ट है बच्चों कंक्रीट मिक्सचर। कंक्रीट मिक्सचर को हिंदी में कंक्रीट मिक्सचर कहते हैं। कंक्रीट मिक्सचर यानी कंक्रीट मिक्सचर। आर्क्यूलेटेड ड्रम ट्रक। आर्क्यूलेटेड ड्रम ट्रक को हिंदी में आर्क्यूलेटेड ड्रम ट्रक कहते हैं। आर्क्यूलेटेड ड्रम ट्रक यानी आर्क्यूलेटेड ड्रम ट्रक। नेक्स्ट है बच्चों कंपैक्टर। कंपैक्टर को हिंदी में संघनता मशीन कहते हैं। कंपैक्टर यानी संघनता मशीन। नेक्स्ट है बच्चों बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। बुलडोजर यानी बुलडोजर। नेक्स्ट है फोकलिफ्ट ट्रक। फोकलिफ्ट ट्रक को हिंदी में फोकलिफ्ट ट्रक कहते हैं। फोकलिफ्ट ट्रक यानी फोकलिफ्ट ट्रक। नेक्स्ट है बच्चों मिनिंग ट्रक। मिनिंग ट्रक को हिंदी में खनन ट्रक कहते हैं। मिनिंग ट्रक यानी खनन ट्रक। नेक्स्ट है बच्चों रोड ग्रेडर। रोड ग्रेडर को हिंदी में सड़क ग्रेडर कहते हैं। रोड ग्रेडर यानी सड़क ग्रेडर। नेक्स्ट है बच्चों ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ट्रैक्टर। ट्रैक्टर यानी ट्रैक्टर। नेक्स्ट है बच्चों एस्केवेटर। एस्केवेटर को हिंदी में खुदाई यंत्र कहते हैं। एस्केवेटर यानी खुदाई यंत्र। नेक्स्ट है बच्चों बूम लिफ्टर ट्रक। बूम लिफ्टर ट्रक को हिंदी में बूम लिफ्टर ट्रक कहते हैं। बूम लिफ्टर ट्रक यानी बूम लिफ्टर ट्रक। नेक्स्ट है बच्चों रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में सड़क बेलन कहते हैं। रोड रोलर यानी सड़क बेलन।
नेक्स्ट है बच्चों बकेट ट्रक। बकेट ट्रक को हिंदी में बकेट ट्रक कहते हैं। बकेट ट्रक यानी बकेट ट्रक। नेक्स्ट है बच्चों बैक हॉय। बैक हॉय को हिंदी में बैक हॉय कहते हैं। बैक हॉय यानी बैक हॉय। नेक्स्ट है बच्चों कोल्ड प्लानर। कोल्ड प्लानर को हिंदी में कोल्ड प्लानर कहते हैं। कोल्ड प्लानर यानी कोल्ड प्लानर। नेक्स्ट है बच्चों लोडर। लोडर को हिंदी में लोडर कहते हैं। लोडर। लोडर यानी लोडर। नेक्स्ट है बच्चों डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। डंप ट्रक यानी डंप ट्रक। नेक्स्ट है बच्चों हार्वेस्टर। हार्वेस्टर को हिंदी में हार्वेस्टर कहते हैं। हार्वेस्टर यानी हार्वेस्टर। नेक्स्ट है बच्चों क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। क्रेन यानी क्रेन। नेक्स्ट है बच्चों बकेट व्हील एक्सकेवेटर। बकेट व्हील एक्सकेवेटर को हिंदी में बकेट पहिया खुदाई यंत्र कहते हैं। बकेट व्हील एक्सकेवेटर यानी बकेट पहिया खुदाई यंत्र। नेक्स्ट है बच्चों डेमोलेशन क्रेन। डेमोलेशन क्रेन को हिंदी में डेमोलेशन क्रेन कहते हैं। डेमोलेशन क्रेन यानी डेमोलेशन क्रेन। नेक्स्ट है बच्चों पैलेट जैक। पैलेट जैक को हिंदी में पैलेट जैक कहते हैं। पैलेट जैक यानी पैलेट जैक। फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही।